हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर अक्षिता और आज की वीडियो में हम बात करेंगे एंकल स्प्रेन के बारे में। एंकल स्प्रेन बहुत ही कॉमनली अपन लोगों को देखा जाता है घरों के अंदर, और ये बहुत इजीली हो सकता है चलते वक्त या सीढ़ियाँ उतरते वक्त, या कोई डांस कर रहा है या कोई भाग रहा है, किसी का गड्ढों में पैर आ जाता है, या फिर अगर किसी फीमेल ने हील पहन रखी है और उनका पैर मुड़ जाता है तो भी। यूजुअली अपना एंकल जो होता है वो अंदर और बाहर की तरफ दोनों तरफ से कुछ लिगामेंट से स्टेबलाइज्ड होता है और अच्छे से वेट बेयरिंग में हेल्प करता है। बट कभी कभी अगर अपना पैर किसी गलत डायरेक्शन में लैंड हो जाए या फिर किसी गलत डायरेक्शन में मुड़ जाए तो अपनी जो लिगामेंट्स हैं इनमें इंजरी हो सकती है, ये फट सकते हैं और इसे अपन एंकल स्प्रेन कहते हैं आमतौर। तो अगर हम इसके सिम्टम्स की बात करें और अगर किसी को मोच आई है पैर के अंदर तो यूजुअली वहाँ पे स्वेलिंग देखने मिल सकती है। स्वेलिंग के साथ साथ कभी कभी वहाँ रेडनेस भी देखने मिलती है, और पैर में यूजुअली पेन एंकल के साथ साथ अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो ऊपर काफ और नीज तक भी पहुँच सकता है। अगर आपको एंकल स्प्रेन हुआ है तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम फॉलो करें प्राइस प्रोटोकॉल, जिसका मतलब है PRICE। पी का मतलब है प्रिवेंशन, आपको अपना पैर को प्रिवेंट करके रखना है कि आगे और कोई इंजरी ना हो। फिर हम जाते हैं आर की तरफ, विच मीन्स रेस्ट। बहुत ज़रूरी है कि आप उस एंकल को रेस्ट दें और उससे कोई भी ऐसा मूवमेंट ना करें जिससे कि आपका पेन बढ़ सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आई की, विच इज़ आइस। आइस का मतलब है कि आपको वहाँ पे आइसिंग करनी है ताकि आपकी इंजरी और प्रिवेंट हो और जो स्वेलिंग आई है वो कम हो जाए। फिर आता है कंप्रेशन, जिसके लिए आप फिगर ऑफ 8 बैंडेज यूज़ कर सकते हैं, या फिर जैसे हम एंकल बाइंडर्स बोलते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। इज ई विच मीन्स एलिवेशन। एलिवेशन का मतलब है कि हमें पैर को लटका कर नहीं रखना है और उसे आपकी बॉडी की सर्फेस से ऊपर रखना है। जैसे कि अगर आप लेटे हुए हैं तो आप अपने पैर के नीचे 2 से 3 पिलोज लगा के उसके ऊपर अपने पैर को रखिए। तो हमें एक्सरसाइजेस कौन कौन सी करनी चाहिए? तो फर्स्ट ये आपका पेशेंट एकदम कंफर्टेबली बेड पे होना चाहिए और हम नीचे एक पिलो रख देंगे ताकि जो लेग है वो एलिवेटेड रहे। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे बहुत ही बेसिक मोबिलिटी एक्सरसाइजेस, जिसके अंदर सबसे पहले है कि पेशेंट को खुद से अपने पैर को ऐसे ऊपर उठाना है और नीचे की तरफ लेके जाना है। 5 से 10 बार आप इसको करिए। उसके बाद आप इसको लेफ्ट टू राइट भी लेके जाएंगे, कुछ ऐसे। नेक्स्ट हम पेशेंट को बोलेंगे कि उनको हवा के अंदर अपने एंकल से अल्फाबेट्स बनाने की कोशिश करनी है, जैसे कि ABCDEF, जैसे कि अभी कर रहे हैं ABC। ऐसे जितने अल्फाबेट्स आप बना सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं, वो करिए। इससे आपके एंकल का हर डायरेक्शन में मूवमेंट होगा। हम पेशेंट को बोलेंगे कि उनको अपने एंकल को ऐसे बाहर की तरफ लेके जाना है और अपन उसको रोकने की कोशिश करेंगे, कुछ ऐसे। रिलैक्स, वापस, रिलैक्स, रिलैक्स। नेक्स्ट हम करेंगे काफ स्ट्रेच। उसके अंदर आपको कोई भी चुन्नी ले लेनी है या टॉवल लेना है और अपने एंकल की तरफ ऐसे उसको रैप करके उसको अपनी बॉडी की तरफ पुल करना है, जिससे आपको यहाँ पे पूरे में एक स्ट्रेच मिलेगा, कुछ ऐसे। इससे आप 10 सेकेंड्स के लिए होल्ड करेंगे और 3 to 4 टाइम्स रिपीट करेंगे। नेक्स्ट आपको क्या करना है कि आपको कंफर्टेबली चेयर पे बैठ जाना है और उसके बाद उठने की कोशिश करनी है और अपने पैर पे वजन डालने की कोशिश करनी है। साथ ही आपको अपने लेफ्ट और राइट पैर पे एक एक करके धीरे धीरे वजन डालना है, और जब ये आपसे होने लगे तो जिस पैर में आपके मोच आई है उस पैर पे खड़े होना है, जैसे अपन 1 लेग स्टैंडिंग बोलते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल। और अगर आपको लग रहा है कि आपको भी एंकल स्प्रेन हुआ है तो अपने नियर बाई फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाइए और उनसे ज़रूर कंसल्टेशन लीजिए। थैंक यू।